अनुराग डोभाल AKA UK07 राइडर AKA बाबू भैया। जब हमें पता चला कि ये भी बिग बॉस 17 में जा रहे हैं तो मैंने सोचा कि एल्विश यादव और फुकरा इंसान की तरह ये भी बिग बॉस में टहलका मचाएंगे और यूट्यूब कम्युनिटी को रिप्रेजेंट करेंगे। पर अब नौबत तो ऐसी आन पड़ी है कि रिप्रेजेंट छोड़ो, इनकी बड़ी मुश्किल से एपिसोड में प्रेजेंट लगती है। अनुराग भैया का बिग बॉस में पहला ही झगड़ा मुनव्वर से हो गया। मुझे तो लगा था इन दोनों में आर्ग्यूमेंट कुछ ऐसा होगा, पर बाबू भैया तो गजनी के आमिर खान निकले। तूने चॉपिंग क्या किया? सुबह काटा भाई। क्या? अब वॉशिंग क्या होगा मैंने तो भाई तो बहुत सारे काम मत बोल यार उसको। सारी उम्र में धोकर जब बड़ी